कि पशु पक्षी तृण अतरुवर नाना अतिन महा जाति प्रभेद प्रमाणा। भगवान बुद्ध कहते हैं कि जो जातियां होती हैं ना, तो जातियां तो पशुओं में होती हैं, जातियां जानवरों में होती हैं, जातियां पेड़ों में होती हैं, जातियां लताओं में होती हैं, इनमें कुदरत ने जातियां पैदा की। लेकिन मनुष्यों में कोई जाति नहीं, मनुष्य खुद एक जाति है और इसकी पहचान कई प्रकार से की जा सकती है।